বাংলায় বলেন কৃষ্ণায় কৃষ্ণ ভক্তায় তদ্ভক্তায় নমো নমঃ শ্রী কৃষ্ণ চৈতন্য প্রভু নিত্যানন্দ শ্রী অদ্বৈত গদাধর শ্রীবাসাদি গৌর ভক্ত বৃন্দ বল হরে কৃষ্ণ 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 হরে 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 রাম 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 সর্বপ্রথম পাগলা একটু বলবো সর্বপ্রথম মধ্য গুরুপাদ পদ্মা নিখলীলা প্রবিষ্ণম বিষ্ণুপাদ অষ্টোদর সদশ্রী শ্রী শ্রীমদ ভক্তিশ্রী সিদ্ধার্থ গোস্বামী মহারাজ কে চরণ সরোজে শ্রদ্ধা পুষ্পাঞ্জলি অর্পণ করতা হুসকে পশ্চাৎ মেরে শিক্ষা গুরুপাদ পদ্ম নিতলীলা প্রবিষ্ণম বিষ্ণুপাদ অষ্টোদর সদশ্রী শ্রী শ্রীমদ ভক্তি বেদান্ত শ্রীল নারায়ণ গোস্বামী মহারাজ কে চরণ সরোজে শ্রীল ভক্তি বেদান্ত শ্রীল বামন গোস্বামী মহারাজ কিতনে কিতনে সন্তো কা কিতনে কিতনে বৈষ্ণব কা কিসকা তিরোভাব কিসকা অগ্রভাব है और प्राय करके कृष्ण के अधिकांश जो लीला है इसी महीना में कृष्ण गिरिराज गोवर्धन गर्भ धारण किया है। इसी महीना में मैया यशोदा ने कन्हैया को उखल में बांध लिया। इसी महीना में कृष्ण रास रचाया। इसी महीना में कृष्ण ने मखन चुरवाया। इसी महीना में कृष्ण अक्सर करके उनके जितने लीला इसी महीना में यही मानते কৃষ্ণ প্রায় করকে ওনার যত লীলা হয়েছে কৃষ্ণ তিনি এই মাসেই তিনি করছে। আর কত বৈষ্ণবদের জন্মতিথি তিরোভাব তিথি হ্যাঁ এই মাস এই জন্য এই মাসটি হলো খুবই ভালো মাস। এই জন্য কাল হম লোক শ্রবণ কর রহে থে হমারে শ্রী গৌড়ীয় বেদান্ত সমিতি কে জো আচার্য থে শ্রী ভক্তি বেদান্ত শ্রী বামন গোস্বামী মহারাজ কা ভি তিরোভাব ইসি মহিনা মে মতলব ই বড়ে পুণ্যাত্মা তবি তো ইসি মহিনা মে সবকে সব অন্তর্ধান হো রহে মাত্র রাধা গোবিন্দ কো আপনা সেবা মে উন্হনে আপনা সেবা মে হমকো বুলা লিয়া। কল শ্রী বামন গোস্বামী মহারাজ জি কি কথা হম সুন রহে থে উনকি থোড়ি সি কথা সুনে থে আর ভক্তি বেদান্ত গোস্বামী মহারাজ কা সময় হোগা তো উনকি কথা সুনে থে। কল আপ লোগ নে শ্রবণ কর রহে থে শ্রীল ভক্তি বেদান্ত বামন গোস্বামী মহারাজ কে উনকে জো পিতা মাতাজি থে উনকি জো মৈয়া হে শ্রীল ভক্তি সিদ্ধান্ত সরস্বতী গোস্বামী প্রভুপাদ কে লিয়ে চরণাস্থ হে। হম লোগ কা জন্ম হোনে কা বাদ কহীন সাধু সঙ্গ মিলা ফির জা করকে সদগুরু কা চরণ আশ্রয় হম লোগ নে কিয়ে। লেকিন ইয়ে জো মহাপুরুষ শ্রীল ভক্তি বেদান্ত শ্রীল বামন গোস্বামী গর্ভ সে ভগবান কি ভক্তি কর রহে পেট কি ভজন কর রহে জব ইয়ে আপনা মা কি পেট মে থে ক্যোঁকি ইয়ে প্রভুপাদ কা আশ্রিত হে। আগর আশ্রিত হোনে পর জব কোই চিজ খাতে হে ও ঠাকুর জি কো প্রসাদ লগ ভোগ লগা কর খাতে হে তব ইয়ে জো মা কি পেট মে থে আবি জো মৈয়া জো খায়েগা আর বচ্চে কো তো উড়িয়া উড়িয়া ভক্ত পলাইছে সে উড়িয়া কইবা কি পড়িবা উড়িয়া কইবে নি কাই কি উড়িয়া পিলা হই গলি সে পলাইছে দেখো হরি বল হরে কৃষ্ণ। জব ও মৈয়া কি পেট মে রহতে থে মৈয়া কি পেট মে রহতে সময় মৈয়া জো কুছ খাতি হে প্রসাদ মানে মায়ে
তিনি মায়ের পেটে থেকেও তিনি ভগবানের ভজন করছেন কেন কেন মা তিনি প্রভুপাদের আসক্ত তিনি যা কিছু খাচ্ছেন ভগবান ভোগ লাগিয়ে খাবে এখানে গর্ভে যে সন্তানটি আছে এখানে ও কি খাচ্ছে গর্ভে মে যে বাচ্চা ও কে খা রা ভগবান কা প্রসাদ খা রা যে মৈয়া যে ভজন করতি হ্যাঁ একবার হাত উঠা করে বলো বলো হরে কৃষ্ণ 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 হরে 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 রাম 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 হরে আর একবার জোর করে বলো হরে কৃষ্ণ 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 হরে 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 রাম হরে রাম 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 হরে হরে अभी मैया जब हरिनाम करती है उसका पेट में भी बच्चा है इसलिए वामन गोस्वामी महाराज क्या करते उस समय हरिनाम सुन रहे अभी हरिनाम जब करते हैं माता जी जब तुलसी परिक्रमा करती हैं उसका पेट में भी बच्चा है वो बच्चा क्या कर रहा है वो भी तुलसी की परिक्रमा वो भी कर रहा है मैया जब चरणामृत लेती है उसका पेट में भी बच्चा वो क्या करता है वो भी चरणामृत को ग्रहण करता है इसलिए श्रीला वामन गोस्वामी महाराज वो गर्भ में ही गर्भ में रहते समय ही प्रभु का भजन कर रहे थे उसी समय से वो भक्ति कर रहे थे इसलिए ब्रह्मा जी कहते हैं ना कित जन्म हो प्रभु जथा तुआ दास बहिर्मुख ब्रह्म जन्म नहीं आस ये ब्रह्मा जी कहते हैं प्रभु अगर हमें कोई कीड़े पकड़े रूप में भी हमारे क्यों जन्म नहीं हो जैसे तेरे भक्त बन करके जन्म हो तेरे भक्तों का संग हमें मिले लेकिन अगर हमें ब्रह्म पद में मिल जाए ब्रह्म लोक में भी निवास मिले लेकिन अगर वैष्णव संग नहीं हरि कथा नहीं इसलिए बोले नचत्र वैकुंठ कथा सुधा सुधा जहाँ पर तुम्हारी कथा नहीं जहाँ पर तुम्हारी उत्सव नहीं जहाँ पर तुम्हारी जन्म उत्सव नहीं सुरेश लोक भी नब्बे से बता यदि वो देव लोग क्यों नहीं हो यदि ये ब्रह्म लोग क्यों नहीं हो ऐसे लोग हम नहीं चाहते हैं जहाँ पर तेरी कथा नहीं जहाँ तेरे भजन इसलिए श्री वामन गोस्वामी महाराज वो गर्भ से प्रभु की भक्ति कर रहे हैं और जन्म से ही मैया प्रभुपाद का आश्रित है आश्रित होने का नाते अभी बचपन में उनको प्रसाद खिला रहे घर में कीर्तन हो रहा है कीर्तन कीर्तन भी सुन रहे समझो ये कोई साधारण व्यक्ति नहीं है इन्होंने आश्रय किसका किया है हरिनाम उन्होंने किससे लिया है वो हरिनाम श्रील प्रभुपाद से हरिनाम ग्रहण किया है इसलिए जिस समय श्री प्रभुपाद हरिनाम कर रहे थे और इनको ऊपर में गौर कुशलदास बाबा जी महाराज भक्ति विनोद ठाकुर जगन्नाथ दास बाबा जी महाराज इनको बहुत कुछ निष्पक्ष मृत देकर गए इन्होंने जब देखा प्रभुपाद की विद्वता प्रभुपाद की महिमा को जब उन्होंने देखे तब इनको बोले तुम इतने लिखे पड़े हो महाप्रभु का जो भविष्यवाणी को तुम प्रचार करना महाप्रभु का भविष्यवाणी है पृथ्वी से आछे जत नगरा निगरा सर्वत्र प्रचार लेवे मरना और एक दिन ऐसे आएगा सुखी हरिया लोक मर गायब करती एक दिन ऐसे आएगा संपूर्ण विश्व में महाप्रभु का पानी जाएगा और सबके सब प्रसन्न होकर के हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे इसलिए महाप्रभु का भविष्य बैठ था इसलिए प्रभुपाद जिस समय तीन लाख हरिनाम कर रहे थे अभी वो सोच रहे हैं ये महाप्रभु का वाणी को मैं सार्थकता कैसे करूंगा तब उन्होंने स्वप्न समाधि में देखा सारे गुरुवर्ग प्रकट होंगे महाप्रभु प्रकट होंगे भक्ति विनोद जगन्नाथ दास बाबा जी महाराज प्रकट होंगे ये सोच रहे मेरे पास में जन बल नहीं मेरे पास में अर्थ की बल भी नहीं मैं कैसे ये गुरुवर्गों का आदेश को पालन करूंगा स्वप्न समाधि में सबके सब गुरुवर्ग प्रकट हुए बोले कोई चिंता नहीं हम सबके सब तुम्हारे पीछे मदद कर रहे हैं चिंता मत करो इसका मतलब है प्रभुपाद को पास में जो आए हैं ये महाप्रभु का द्वारा भेजा महापुरुष उसमें श्रील भक्ति वेदांत वामन गोस्वामी महाराज भी एक है क्योंकि इन्होंने प्रभुपाद से हरिनाम ग्रहण किया 1930 में उन्होंने हरिनाम प्रभुपाद से ग्रहण किया
इसलिए उनके जो आश्रित क्या हो गए, प्रभुपाद का प्रभुपाद का नाती हो गए, ये प्रभुपाद के नाती हो गए। इसलिए वामन गोस्वामी महाराज का जो आश्रित व्यक्ति है वो भी प्रभुपाद के शिष्यों का आश्रित है, ये उनके आश्रित है। इसलिए इनका बचपन का नाम उन्होंने रखा था संतोष। इनका बचपन का पिता माता संतोष रखी, बोले भैया संतोष कौन हो सकते हैं, संतोष केवल वही व्यक्ति हो सकता है जो भगवान की भक्ति करते हैं। इसलिए कोई तन दुखी, कोई मन दुखी, कोई धन बिना रह तो दास, थोड़े थोड़े सब दुखी सुखी राम का कृष्ण का दास है। इसलिए संतोष तो वही बन सकता है जो भगवान की भक्ति वर्ण करता है, इसलिए इनका नाम संतोष है। जब गुरु जी की शरण में आए फिर इनका नाम श्रील प्रभुपाद ने रखा सज्जन सेवक, बहुत बढ़िया नाम रखा सचमुच से वो सज्जन सेवक है। सज्जन मतलब आप जानते हो, और सेवक मतलब सज्जन का जो सेवक है, बस सेवक में जो सज्जन है, सेवक में जो सज्जन है और सज्जन को जो सेवा करते हैं। और इन्होंने हमने सुना है इन्होंने जितने उस समय संन्यास थे सब संन्यास जो उन्होंने सेवा किया बचपन में, इसलिए इन्होंने इनकी चरित्र नारद जी को चरित्र में मिलता जुलता है। इसलिए श्री नारद जी कहते श्री नारद जी व्यास देव को कहते, बोले व्यास देव मैं इतना बड़ा साधु बना कैसे, केवल संतों की सेवा से मिला और किसी चीज से नहीं, और संतों की सेवा और संतों की अधरावृत से, संतों का उच्चिष्ट से ही मैं इतने बड़े भक्त बना है। इसलिए इनका चरित्र भी ठीक वैसे चरित्र है, साधुओं के लिए सेवा करना, उनके लिए केले का पत्ता काट करके उनके लिए देना, उसमें नमक मिर्च और इसमें नींबू देना, उनको प्रसाद खिलाना, इसको बाद में जागा को फिर साफ सुथरा करना। इन्होंने इनका जो जीवन है ना, संपूर्ण वैष्णव सेवा ही इनका जीवन है। इसलिए ये हमें भी शिक्षा देते हैं, अगर जीवन में भक्ति पाना अगर कोई चाहते है ना, ध्यान देकर सुना ब्रह्मचारी लोग, जब तक हम सेवा नहीं करेंगे ना तब तक व्यवहार नहीं मिलेगा। इनका जीवन संपूर्ण पूरा सेवा में इनका जीवन है, जिंदगी भर उन्होंने वैष्णव सेवा करते करते संपूर्ण जीवन को बिताया। इसलिए कितने वैष्णव सेवा की, इसलिए जगत में कितने प्रभाव और कितने बड़े महान व्यक्ति बने। इसलिए सेवा के बगैर कृपा नहीं मिलती है। ये प्रभुपाद को जो बटर सूटी है ना छिलका उतार उतार कर देते थे प्रभुपाद को खाने के लिए, प्रभुपाद का घर को पोछा लगाया करते थे। ये जिस समय पढ़ रहे थे उस समय में भक्ति विनोद इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे थे, जब उनकी पेपर उन्होंने दिया है, जब पेपर दिया पेपर में क्या हुआ, एक क्लास में फर्स्ट आए, और ये जब स्कूल में जाते थे केवल उतना समय, जितने समय स्कूल में गए केवल उतना समय पुस्तक पढ़ते थे, घर में आकर नहीं, आकर केवल वैष्णव सेवा करते थे, केवल वैष्णव सेवा करते थे। इसलिए वो एक और एक बात कहते थे, प्रभुपाद का प्रभुपाद के समय में और भी बहुत सारे बच्चे भक्ति विनोद इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे थे, लेकिन वो कहते थे एक जो पढ़े पढ़िया सुनिया लोग गल छार करे और कृष्ण महा महोत्सव वजुलदार, जितने पढ़ रहे थे मेरे साथ में एक भी मठ में नहीं रुके रहे, केवल ये एक अधम रुके। वो कहते थे केवल मैं ही रुक गया, सबके सब जो पढ़ रहे थे सबके सब घर संसार में चले गए। तो कहते थे भैया मैंने क्यों रुक गया, वो सबके सब क्यों घर में चले गए, बोले कारण है मैं पढ़ाई को इतना महत्व नहीं देता था, मैं महत्व देता था वैष्णव सेवा, केवल जितने समय में जाता था वहां पढ़ता था, लेकिन आकर के संपूर्ण वैष्णव सेवा में जीवन को लगाया। और जिस समय उनकी परीक्षा में उनको परीक्षा को फर्स्ट आए, जब फर्स्ट आए प्रभुपाद के पास रिजल्ट आया तो इतने में जब सज्जन सेवक आए, बोले सज्जन सेवक प्रभुपाद बोल रहे हैं सज्जन सेवक तुमने फेल हो गया है, तुमने जो पेपर दिया था ना एग्जाम तुमने फेल हो गया। लेकिन उनका दृढ़ विश्वास था, वो कहते हैं जो गुरु वैष्णव का सेवा करते हैं वो कभी जिंदगी में फेल हो ही नहीं सकते। इसलिए मैं जीवन भर गुरु वैष्णव का सेवा किया है ना, इसलिए मैं कभी फेल नहीं हो सकता हूँ। तो प्रभुपाद ने कहा
तुमने क्लास संपूर्ण उसी प्रदेश में तुम्हें फर्स्ट आया, तुमने फर्स्ट आया दिखाया, सबसे पहला नंबर इनके आया है। ऐसे ही ये बुद्धिमान और दिव्यप्रति और इनकी जो सेवा गुरु सेवा की आप लोग किसी विषय पर सुनो, इन्होंने प्रेस में काम करते थे, छपाई करना, उसको ले जाना, प्रिंटिंग करना, बाइंडिंग करना, बहुत परिश्रम करते थे, संपूर्ण टाइम करना, पूरा प्रेस में सेवा करते थे। एक दिन क्या हुआ, पहले आपको पता होगा प्रेस में इतना बड़ा लोहा ऐसे गिरता है पड़ता है, अब देखे होंगे पहले पहले इतना सब समय इसलिए घटा तो प्रेस में काम करते करते उनके अंगुल चला गया, गया तो अभी भी वो अंगुल में ये अंगुल चला गया, एकदम थक गया लोहे के अंदर में और उसमें खून से लथपथ हो गए। लेकिन जब लथपथ हो गए ना, ये बात श्रील भक्ति प्रज्ञान कैसे गोस्वामी महाराज के पास भी गया, ऐसे ऐसे इसलिए काम कर रहे थे, इतने में भक्ति प्रज्ञान कैसे गोस्वामी महाराज के पास में बात गई। जाने पर इन्होंने आ करके उन्होंने देखा इसी अवस्था में तभी सेवा कर रहा है, इसी अवस्था में कोल में लगभग तभी सेवा कर रहा है, कितने सेवा निष्ठा। तो उन्होंने इतने प्रसन्न हुए, फिर उन्होंने उनको गोद में लेकर रोने लगे, उनको गोद में लेकर उन्हें रोने लगे उनकी सेवा की प्रतिष्ठा देख करके। इसलिए एक समय श्रील भक्ति प्रज्ञान कैसे गोस्वामी गुरु जी कहते थे, यहाँ पर जितने सेवक है देवानंद गौड़ीय मठ में जितने सेवक है, अगर एक दराज लो, तराजू लेकर के सभी का सेवा को तराजू की एक तरफ में रख दो, और श्री वामन गोस्वामी महाराज की जो सेवा की जो चेष्टा को तराजू का दूसरे तरफ में रखोगे, देखो तो उनकी जो सेवा है वो भारी पड़ेगा, इनकी सेवा भारी पड़ेगा सबसे है। मतलब अगर गुरुदेव इसकी सेवा से अगर श्री गुरुदेव अगर संतुष्ट हो जाते हैं तो फिर क्या समझो, अगर गुरु जी अगर संतुष्ट हो गए तो कितना जस्य प्रसादात भगवत प्रसाद जस्य अप्रसादन नगतिभूतो भी। इसलिए जिनकी कृपा से ही भगवत प्रसन्न भगवान प्रसन्न होते हैं, और जिनकी कृपा नहीं हो तो जगत में कहीं भी इसको स्थान नहीं। गुरुदेव जिसकी सेवा में इतने संतुष्ट हो तब उनकी कभी रह गया बताओ, भगवान अपने आप भगवान उसको ऊपर में ठाकुर जी अपने आप ही संतुष्ट हो जाते हैं। इस समय भक्ति प्रज्ञान कैसे होता है महाराज, इन्होंने प्रश्न किया, इनका प्रश्न था सब भक्तों को उनका जितने शिष्य लोग बोले बोले भक्ति का डेफिनेशन बताओ, तो भक्ति किसको कहते हैं इसका डेफिनेशन बताओ। सब लोगों ने भक्ति की बड़ी बड़ी डेफिनेशन बताए, सांबरान भक्ति ईश्वरे अनन्य ममता भक्ति ममता प्रेम संगता फिर सभी पुंसा परो धर्म जत भक्ति अध्यक्ष थे। किसने कहा अन्या विलासिता शून्यम ज्ञान कर्माद्य अनावृतम अनुकूल्येन कृष्णानुकूलम वेद पुराण में बहुत सारे उन्होंने डेफिनेशन दिए। जब नंबर भक्ति भक्ति प्रदान से वामन गोस्वामी महाराज के पास में इनकी भी पूछे बोले भक्त भक्ति का डेफिनेशन क्या है, देखो ये क्या कहते हैं, बोले गुरु जी हम तो भक्ति भक्ति में जानते हैं, हम तो इतना जानते हैं हमारे गुरु जी संतुष्ट हो गए कि नहीं, अगर हमारी क्रिया से हाँ अगर श्री गुरु जी अगर संतुष्ट हो गए तो मैं समझूंगा मेरी भक्ति हो गई, मेरी भक्ति हो गई। अगर जिस क्रिया से अगर हमारे गुरु जी संतुष्ट नहीं हुए वो भाई भक्ति नहीं, वो तो जीरो है, वो सब के सब जीरो है। भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज इसको सुन करके वो इतने प्रसन्न हो गए, तो तुमने सही बताया, क्योंकि हमने अभी ठाकुर को देखा नहीं, ठाकुर हमसे बात नहीं करते, इसलिए ठाकुर जी की प्रसन्नता किसकी प्रसन्नता है, बोले गुरु जी की प्रसन्नता ही ठाकुर जी की प्रसन्नता है। अगर गुरु जी अगर प्रसन्न हो तो ठाकुर अपने आप खुश हो जाएंगे, इतने प्रसन्न हुए। और इनको साथ में ठाकुर जी के डायरेक्ट संबंध था, एक दो इनके दिव्य कथा सुने। एक समय जैसे नवद्वीप मठ है ना, क्या अपनी चीज कुछ शिक्षा भी लो एक चीज से, एक होता है वित्त साक्षर दोष, वित्त साक्षर दोष मतलब होता है हमारे पास में समर्थ है ठाकुर जी के लिए भोग लगा सकते हैं बढ़िया बढ़िया, लेकिन हम कभी कभी क्या करते हैं खुद तो कभी कभी बढ़िया बढ़िया खा देते हैं और ठाकुर को जैसे जैसे भोग लगा देते, अपराध नहीं, ऐसे नहीं करनी चाहिए। अभी क्या होता था नवद्वीप मठ में उस समय जो भिक्षा में आता था गाँव से चावल आया करता था, और उसी चावल को और जैसे हम लोग जैसे कभी वहां पर तो भक्तों को भी ज्यादा ज्यादा आ जाते ठीक प्रसाद का समय में, ऑलरेडी प्रसाद बने का बहुत सारे भक्त हो, फिर उसमें पानी मिला देते थे, फिर जंगल में जो वहां पर बगीचा में जो कुछ डाटा भाटा साग होता था उसको ही बना करके ठाकुर को देते थे।
अभी ठाकुर जी को जो सेवा है साधारण रूप में होता था, जो खाते थे वही लेते थे। एक दिन श्रील वामन गोस्वामी महाराज को वो ठाकुर जी स्वप्न दिए, बोले देखो मेरे मेरे को जो भोजन है ना, ऐसे ऐसे मोटे मोटे चावल है, क्यों गाँव से भिक्षा में आता था, और ऐसे ऐसे बगीचा की जो डांठा पटा साग भाग है, पतला पतला दाल मेरे को भोग लगा देते हैं, तुम थोड़ा देखता नहीं, थोड़ा आकर के देखो मेरे प्रसाद कैसे लग रहा है, भोग कैसे लग रहा है। इनको ठाकुर जी स्वप्न दिए, जब ठाकुर जी स्वप्न दिए, देखो जैसे सनातन गोस्वामी को महाप्रभु सनातन गोस्वामी को मदन मन स्वयं बोलते हैं, मदन मन स्वयं बोलते हैं, इसलिए तुम तो बिना नमक के भोग लगाते हो, मेरे गले से नीचे नहीं उतरता है, इसलिए बढ़िया से नमक तो दिया करो। सनातन गोस्वामी बोलते थे तेरे नंदब आज बोले नमक दो, कल बोलो तो थोड़ा मिश्री दो, फिर बोलो थोड़ा मक्खन दो, फिर थोड़ा राबड़ी दो, भैया मैं कांच लाऊंगा, मैं तो किसी तरह से अपना पेट को भर करता हूँ, भजन करता हूँ, कांच लाऊंगा। नंद बाबा का नल लग गया था तभी तेरा पेट नहीं भरता था, तभी तू चोरी चोरी करके खाता था, अभी तेरे को मैं कहाँ से दूं। इसलिए भगवान को तो अनंत वैकुंठ में अनंत लक्ष्मियां अनंत रूप में उनको सेवा करते हैं, लेकिन ठाकुर किसको स्वप्न देते हैं, अपना प्रिय जन को स्वप्न देते हैं, प्रिय जन को स्वप्न देते हैं, इनको स्वप्न दिए हैं, ठाकुर का अभाव नहीं, लेकिन जिसको ऊपर में ठाकुर जी कृपा होना, ठाकुर जी उनको ही स्वप्न देते हैं। ठाकुर जी तब से श्रील वामन गोस्वामी महाराज बोले देखो वहाँ पर स्पेशल एक चावल गोविंद भोग चावल है, बोले देखो हम लोग जो खाते हैं रोज ठाकुर के लिए अलग थोड़ा चावल बना के देखो, उनके लिए अलग थोड़ा भाजी अलग थोड़ा सब्जी बना करके ठाकुर जी को ठाकुर को खिलाओ, इसलिए हम जो खाते कोई बात नहीं। अगर कभी ठाकुर जी को भी जैसे चावल बनना, कभी चावल जल गए जगन्नाथपुरी में, वो थे नवद्वीप में, जगन्नाथपुरी में ठाकुर जी को भोग लगाया, वो जल गया, कभी जैसे आत्मा जल गया, हम सेवक होते ना भाई दो बार कौन बनाएगा यही भोग लगा, इसलिए उन्होंने क्या किया, जो जला हुआ चावल, आप जरा चावल अगर जल जाए नीचे, पूरा चावल चावल में से जलता हुआ उसमें बदबू आती है, खुशबू आती है, इन्होंने बोला भैया दो बार कौन बनाएगा उसमें भोग लगा देते, लेकिन ठाकुर को भोग लगे पूरी में, लेकिन महाराज को स्वप्न हुई, बोले महाराज जी मेरे को ऐसे ऐसे चावल खिलाते जला हुआ चावल खिलाते। ठाकुर जी जब गुरुदेव जब आए, गुरुदेव ने पूछा तुमने उसी दिन ठाकुर को जला हुआ चावल खिलाया था, आपके कैसे पता चला, बोले मेरे को सब कुछ पता नहीं, अगर कोई चीज जल जाए तो अच्छे तरह से दो बार बना करके ठाकुर जी को भोजन करानी चाहिए। अब जगन्नाथपुरी में तोटा गोपीनाथ है, कौन कौन तोटा गोपीनाथ देखे हो जगन्नाथपुरी में, कौन कौन देखे हो, देखे ना तो लगता देखे थे गोपीनाथ, तोटा गोपीनाथ सवाई देखे, छोटा गोपीनाथ एक समय इनको स्वप्न दिए, क्योंकि पहले इतना सुष्ट सेवा नहीं होता था, इसलिए उन्होंने स्वप्न दिए वामन गोस्वामी महाराज को, स्वप्न दे बोले देखो मेरे को ये फटे फुटे कपड़ा पहना दे, तुम थोड़ी सी मेरे लिए कोई इतना अच्छा कपड़ा लेकर जाओ, इसलिए वामन गोस्वामी महाराज गए जाकर उन्होंने ठाकुर के लिए अच्छे कपड़े ले और लेकर के छोटा गोपीनाथ में गए, और जाकर उन्होंने हम लोग जो नीलाचल घोड़े विक्रम प्रतिष्ठा होने वाला था, तुम तो अपने मठ में विक्रम प्रतिष्ठा करोगे, कितने सुंदर सुंदर साड़ी ले आया, देखो मुझे देखो मैं राधिका जी देखो कैसा पूरा फटा कपड़ा पहने हुए, हमें कोई साड़ी नहीं दे सकते हो, दूसरे दिन गए देखा पहले श्रृंगार करो पूरा ना देखा सच्ची फटा हुआ है, फिर उनको देख करके कलकत्ता भेजा साड़ी सब कपड़ा ला कर विक्रम प्रतिष्ठा हो। ठाकुर जी इनको स्वप्न देते थे, डायरेक्ट स्वप्न इनको देते थे। एक समय नवद्वीप में परिक्रमा हो रही थी, अभी ठाकुर जी के लिए परिक्रमा समय में नया वस्त्र चाहिए, नया वस्त्र चाहिए, अभी वो सोच रहे हैं नया वस्त्र क्योंकि 5,000 रुपया लग गया, अभी वो पैसा कहाँ से आएगा नया, उस समय तो इतना ये नहीं था। एक माता जी ने कहीं से आई आकर उन्होंने ठीक 5,000 रुपया उन्होंने श्री वामन गोस्वामी महाराज का हाथ में पकड़ाया, पकड़ा करके बोले ये पैसा लो और ठाकुर जी के लिए सुंदर वस्त्र बना करके ठाकुर जी को पहना देना। अभी उन्होंने देख करके जब चली गई महाराज के पास में कोई आए ना वो जरूर उनका हाथ में प्रसाद देते हैं, थोड़ी सी प्रसाद देते हैं, उन्होंने आकर फटाफट कहीं चले गए। वामन गोस्वामी महाराज बोले जब फटाफट उनको बुला करके लाओ थोड़ा प्रसाद देना चाहते हैं, लेकिन गए तो कहीं गायब हो गए, मतलब जब इनकी मन में ठाकुर की सेवा के लिए जो भावना होती थी, ठाकुर जी स्वयं कहते ना अनंत चिंतित मां जे जनहा परिपास करते ता नित्य विजुक्ता नाम योगा क्या कहां है, भगवान स्वयं कहते हैं
जो अनन्य रूप में मेरे भजन करते हैं सब कुछ मैं भक्त करता हूँ। ठाकुर जी स्वयं आकर उसको पैसा देकर जाते हैं। ठाकुर जी इन्होंने कहीं बंगाल में किसी मंदिर में गए दर्शन करने के लिए, लेकिन धीरे धीरे पुराण में होता होता ठाकुर के लिए खाट नहीं, ठाकुर जी के लिए ओढ़ने के लिए कोई कपड़ा नहीं। जब महाराज जी को दर्शन करके आ गए, ठाकुर जी को स्वप्न दिया, जब तू मेरे को देख कर गया मैं कहाँ पर पड़ा हुआ हूँ, मेरे लिए सही सही कहीं खाट नहीं, कहीं ओढ़ने के लिए कोई कंबल नहीं, तुम थोड़ा व्यवस्था कर दो। फिर महाराज जी बना करके महाराज जी फिर लेकर के जाते हैं, फिर उसी मंदिर में जाकर के देख करके उसी मंदिर में आते हैं। मतलब इनको ठाकुर जी बंधो, ठाकुर जी इनको स्वप्न देख करके अपना सेवा को ग्रहण करते थे। विशेष करके कहते हैं वैष्णव पत्र में कनक कामिनी प्रतिष्ठा बाघिनी छाड़ी आचे जारे सेत वैष्णव। ये प्रभुपाद कहते हैं वैष्णव तीन चीज से दूर रहनी चाहिए, बोले कनक, कनक मतलब होता है पैसा, कामिनी मतलब स्त्री, और प्रतिष्ठा मतलब होता है प्रतिष्ठा। देखो ये महापुरुष के अंदर से कैसे ये तीन गुण विद्यमान है। ये प्रतिष्ठा ऐसे की चीज है, कहते सारे दुनिया को हम छोड़ सकते हैं लेकिन ये प्रतिष्ठा छोड़ना बड़ा बड़ा कठिन प्रतिष्ठा छोड़ना। ये महापुरुष का अंदर में देखो ये क्या प्रेसिडेंट, मंदिर का प्रेसिडेंट हमारे भक्तिवेद नारायण गोस्वामी भाई प्रेसिडेंट, लेकिन ये हर समय कोई भी काम हो स्वयं डिसीजन नहीं कर सकते। वो हमारे महाराज को बोलते ये गार्जियन है हमारी, ये हमारी गार्जियन ही है, जो कुछ कर नारायण महाराज के पास में उनको पास में, अगर इनकी कोई इच्छा हो, अगर सिर्फ नारायण महाराज को ही बात बताए ना, वो बात को नहीं बताए तो अपना बात को काट करके महाराज जी की बात सुनते थे। और ये जो महापुरुष है इनके अंदर में एक विशेष गुण थी, क्या गुण थी, जैसे गुरु वर्ग का जो जन्मतिथि आता है शिष्य लोग व्यास पूजा करते हैं, व्यास पूजा अपना गुरु जी की तिथि में व्यास पूजा करते हैं, ये हमारी उमा तिथि को पता है इसलिए। लेकिन ये क्या करते थे ठीक व्यास जिसको बोलेंगे नहीं, जैसे कल इनकी व्यास पूजा, मतलब बहुत सारे शिष्य है कल इनकी व्यास पूजा, एक दिन व्यास पूजा उनको जन्मतिथि से एक दिन पहले बिना बोले कहीं गायब हो जाते, बोलते नहीं कहाँ चले जाएंगे उनको पता नहीं। और शिष्य लोग एक दिन उमा तिथि वो पूजा करने के लिए गुरु जी को आए, लेकिन देखा गुरु जी है ही नहीं, हैं गुरु जी बिना बोले चले जाते कहीं, लेकिन उमा तिथि कहते मैं ढूंढते ढूंढते तो गुरु जी के पास में किस तरह पहुंच गई मैंने। इसलिए इनकी हृदय में प्रतिष्ठा की एक बूंद भी प्रतिष्ठा की इनके अंदर में कोई भावना नहीं थी, कोई भावना नहीं थी हृदय में। इसलिए जिस समय संन्यास की बात हुई संन्यास देने के लिए इन्होंने क्या बताया कि प्रभुपाद का आश्रित आप लोग कल श्रवण कर डिक्शनरी, ऐसे कोई ग्रंथ नहीं जो ग्रंथों को पढ़े नहीं थे, हैं जो ग्रंथ नहीं पढ़े हुए थे। इसलिए महाराज बोलते थे ये इनको बोले आप इतने श्लोक कहाँ से याद करते हो, महाराज बोलते थे ये कहीं कहीं बहुत जैसे कोई केस फेस के लिए हो, जब फिर मैं जाता हूँ गाड़ी में ट्रेन में बैठ कर जाता है ना उसी समय में सारे श्लोक को, और उनको सेवा के दिन भर कर उसी समय सब श्लोक याद करते थे। इसलिए प्रतिष्ठा की भावना नहीं थी, प्रतिष्ठा पैसा इन्होंने कभी बैग में गए नहीं। वो बोलते थे जिस मंदिर में वो जाते थे जब उनको कहीं प्रणाम ही मिलता था एक पैसा वहां से नहीं लाते, वो क्या करते थे मथुरा मठ में आए भक्तों को प्रणाम दिया, वो जाते समय किसको बोलेंगे नहीं, बिना बोले जब मथुरा मठ किसी मठ से जाएंगे वो प्रणाम को लेके किसको बोलेंगे नहीं, और चुपचाप जो डोनेशन बक्स है ना उसमें डाल करके चले, उसी बक्स में बोलेंगे नहीं किसको मैंने पैसा देकर जाओ, उसी बक्स में डाल करके वो चली जाएगी। इसलिए वो बोलते थे मेरे जो पॉकेट है ना ये मेरे पैर ये मेरे प्यार के। इसलिए कि जो महापुरुष ऐसे नहीं बड़े शिष्य वात्सल्य भी है, कि तो बहुत सारे गरीब शिष्यों को मेरे जिस गांव में गए हैं साधारण से साधारण गांव में गए और उन्होंने प्रचार किया, तो चाहे गुरु जी कथा सुनाओ तो इसलिए गांव में उन्होंने गए जा करके उन्होंने गांव में साधारण साधारण गांव में जाते थे जा करके उन्होंने बहुत सारे भक्तों को ही पावन करते थे। क्योंकि तीन ही हम कभी कभी जब जाते हैं ना अगर कोई भक्त अगर हमारे निमंत्रण करेगा हम देखेंगे भैया उसके पास में कितना माल है बढ़िया घर है कि नहीं जिसको घर में जाएंगे कितना पैसा प्रणाम मिलेगा नहीं इनके अंदर भावना नहीं इनके अंदर में छोटे शिष्यों के घर में क्योंकि जब कोई शिष्य ग्रहण करता है वो हमारे बेटा हो जाता है वो हमारी बेटी करती है वो बेटी बेटा होता है बेटा बेटी का खर्चा अपना घर है ना अपना घर है ना इसलिए वो अपना बेटा बेटी मान करके अपना
भक्तों घर में जाते थे, साधारण साधारण घर से जाते थे। एक दिन किसी भक्तों घर में पहुंचे, एकदम साधारण घर है। अभी उन्होंने क्या किया, बोले गुरुजी घर में आएंगे, बड़े भाग्य है। इसलिए उन्होंने गांव में किसी अच्छे परिवार में जिसका बिल्डिंग है उसी वहीं पर उन्होंने व्यवस्था कर दी। गुरुजी वहीं पर रहेंगे और हमारा साधारण घर है और गांव पैखाना करने के लिए कहीं बगीचा में जाना पड़ता है, माठ में। अभी जब गुरु जी उनके घर में गए, बोले गुरु जी आप तो मेरे घर में प्रसाद पाएंगे, लेकिन अमुख घर में आपके रहने का मैंने व्यवस्था किया। बोले क्यों, आप तो मेरे बच्चे नहीं हो, मैं तुम्हारे घर में रहूंगा, कहीं नहीं जाऊंगा। एक काम करो, हर घर में बगीचा पीछे होता है, वहां पर टाट लगा दो, टाट लगा कर वहीं पर मिट्टी खोद कर वहीं पर व्यवस्था करो, मैं वहीं पर शौच क्रिया में जाऊंगा, लेकिन हम तुम्हारे घर में रहेंगे, दूसरे घर में नहीं रहेंगे। वो दूसरे घर में उन्होंने गए नहीं, उसी घर में रुके। और एक भक्तों घर में गए थे, गांव है ना, गांव गांव में सुन रहे थे, कीचड़ में जा जा करके बड़ी कष्ट से उन्होंने प्रचार किया। एक घर में गए, क्या हुआ उसी घर में, जो चूहा मर गया था, अब पता होगा चूहा अगर मर जाए सड़ जाए उसमें कितने बदबू आती है। महाराज के साथ में दो तीन सेवक थे, उनको तो नाक फट रहा था, हाँ उसकी बदबू को मारे, लेकिन महाराज जी कुछ नहीं। बोले वो शिष्य ने पूछा, गुरु जी ये चूहे मरने का बदबू आ रहा है, खबरदार कुछ बोलना नहीं, क्योंकि उनका कोई घर है रुकने का और कोई नहीं गुरु जी को। अगर कोई गुरु जी को स्थान दिया, अगर गुरु जी बोले भैया ये घर में चूहा मर गया नहीं रह सकते हो, तो शिष्य का हृदय क्या होगा, बड़ा कष्ट होगा ना। गुरु जी को इतना कष्ट से बुलाए, हम गुरु जी को रुका नहीं पाए, अपना कष्ट को सर खबरदार कैसे बोलना नहीं, हम तो एक रात रुकना है ना, दूसरे रात में चले जाएंगे, चिंता मत करो। और किसी भक्तों के घर में गए, गाँव में उनका छप्पर से घर बनना है। अभी पहले गांव है ना, छप्पर में उसमें सही रूप में नहीं, उसमें छेद है। बारिश ही हुई, बारिश हुई तो गुरुदेव ने रात भर उन्हें छतरी लेकर, उन्होंने रात भर छतरी लेकर घर में बैठे, उसको घर रात भर सोए नहीं और हरिनाम जप करते रहे, भजन करते रहे। मतलब ऐसे ऐसे छोटे से छोटे घर में जाना और उनको घर में रह करके अपना प्रचार करना, उन्होंने ऐसे उन्होंने ये प्रचार किया। गुरुदेव बोलते थे, और एक विशेष बात गुरुदेव बोलते थे, बोले भक्त नारायण गोस्वामी महाराज उनको विशेष बात बोलते थे, देखो उनके अंदर में जो गुण हो सकता है, लेकिन उनके अंदर में एक विशेष गुण, बोले क्या है, जब इनको कोई सेवा दी जाएगी, कोई सेवा कर रहे हैं, अब जैसे प्रसाद का समय दोपहर में हो गया, दोपहर में हो गया तो प्रसाद नहीं खाएगा क्या होगा, चावल ठंडा हो जाएगा, सब्जी भी ठंडी हो जाएगी। लेकिन इनका एक विशेष गुण था, जब तक कोई सेवा पूरी नहीं करेंगे तब तक भले ही जो कुछ हो जाए भोजन नहीं करेंगे। बोले नहीं, मेरे प्रभु का सेवा पहले, उसको बाद में भोजन, पहले सेवा है। इसलिए भले ही कोई चीज ठंडा हो जाए, बोले ठंडा खा लूंगा, लेकिन प्रभु को सेवा को हम बीच में सेवा नहीं छोड़ सकता। इसलिए इनके अंदर में कनक कामिनी प्रतिष्ठा वाहिनी, कोई जो तीन गुण हो तभी ये कोई भक्त हो सकता है, लेकिन इनके अंदर में पूर्ण रूप में ये महापुरुष के अंदर में पूर्ण रूप में ये सारे के सारे गुण इनके अंदर में पूर्ण रूप में रहता है। और एक बात कहते थे, वो शिष्य को डायरेक्ट कोई आदेश नहीं दे सकते। बोले क्यों, शिष्य को बोले देखो मैं गुरु हूँ, अगर मैं शिष्य को कोई आदेश दूं भैया ये करो, अगर शिष्य नहीं करेगा तो क्या होगा, सीधा नरक जाएगा, ये सीधा नरक जाएगा, हो क्यों गुरु अब क्या होंगे, वो सीधा नहीं बोलेंगे, इसको नहीं बोलते थे। इसलिए गुरुदेव कहते थे, हम कैसे बोलते थे, देखो अगर ये सेवा करोगे तो अच्छा होगा, लेकिन तुम करो ये नहीं बोलते थे, क्यों, अगर गुरु जी का आदेश नहीं पाओगे नरक जाएगा। इसलिए कहते मैं नरक वगैरह नहीं जाता हूँ, भैया अगर तुम्हारी इच्छा हो तो ये सेवा तुम कर सकते हो, बात ऐसे बोलते थे, डायरेक्ट कभी उनको आदेश नहीं देते थे। इसलिए इनकी ऐसे अनंत गुण है, इनकी अनंत महिमा, अनंत कथा महापुरुष की। इसलिए कल इनकी तिरुभाव महामहोत्सव था, ये महापुरुष हैं, ये हम सबको ऊपर भी कृपा करें। और बोलते रहे संबंध अभी तक प्रयोजन है, संबंध देवता श्री विक्रम महाराज को बोलते थे, क्योंकि ये सब शास्त्र को हैं, कल उनका जन्मदिन था ना, कठोर वचन इनकी, कठोर वचन। देखो ब्रह्मचारियों को सुना, एक बात कहते थे ब्रह्मचारियों के लिए, वो कहते थे देखो कि जो भोग है, जैसे भोग जो विषय संसार, शादी करना, बच्चे जन्म देना, ये घर गृहस्थी को पालन करना, तो ये बोलते थे ये तो हर जीवन में तुम्हारे लिए रिजर्व है,
तुम कौन सा जीवन में शुभ काम नहीं किए? कुत्ता मिले तो कुत्ती, कुत्ती मिले तो कुत्ता मिला, गधा मिले गधे मिले। कौन सा जन्म में तुमने बच्चों को जन्म नहीं दिया? हर जीवन में शुभ काम करते करते आए। ये तुम्हारे लिए ये हर जीवन में रिजर्व है, नहीं चाहने पर भी तुमको मिलेगा। लेकिन एक जीवन तो गुरु वैष्णव की सेवा में दो, एक जीवन तो ये चीज को स्टॉप करो, है वो भोग बात के ऊपर में किताब करो। भोग बात के चार पांच विशेष विशेष श्लोक था, जत मैथिना विक्रिय वैधि सुख में कुछ कटे न करे और विधा। ये प्रिय सुख कैसे है? जैसे खुजली है ना, खुजली बसता तो खुजला की तो अच्छी लगती है, लेकिन जब खून निकलता फिर जलता है। इसलिए ये समस्त ज्ञान की ये आचार्य थे। अभी है कि कहते हमारे श्रील भक्ति में था वामन गोस्वामी महाराज अक्सर करके अभिनय मतलब साधन की बात करते थे, कैसे सेवा करना, और विशेष करके हरिनाम को प्रति बहुत जोर देते थे। हाँ, संख्या पूर्वक नाम करनी चाहिए। हाँ, संख्या पूर्वक नाम। इसलिए जब वो हरिनाम करते थे आप देखना, उनका अंगुल पूरा ऐसे रहता था, पूरा अंगुल स्ट्रिक रहता था, पूरा अंगुल पूरा सोचा रहता था। इसलिए जब वो अंदर ध्यान हुए उनका हाथ ठीक ऐसे था, जब उन्हें शरीर छोड़े पूरा अंगुल कैसे पूरा जब माला करते थे स्पष्ट रूप में, और ये सूर्य उदय होने से अस्त होने से पहले भजन कर लेते थे, और ठीक दो ढाई बजे तीन बजे उठ करके हरिनाम करते, एक लाख हरिनाम करके तो किसी तरह से ग्रहण करते थे। इसलिए इसका जो अभिनय तत्व और जो प्रयोजन देवता कौन है? आचार्य हमारे श्री भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज। इसलिए अक्सर करके इनकी जो ग्रंथ सब श्रीकार है हमारे महाराज कहते थे, पहले अपना लक्ष्य को ठीक कर दो फिर उसको बाद में फिर साधन करो। पहले अपना लक्ष्य ठीक हो जाए इस जीवन में। लक्ष्य हमारा केवल ब्रज प्रेम है, यही हमारे जीवन का लक्ष्य है। इसलिए ये तीनों महापुरुष ही संपूर्ण समिति को बनाया, अभी जिसमें हम लोग जोड़ करके हम लोग जुड़ करके बड़ी बहुत भजन कर रहे हैं। इसलिए ये सब महापुरुष हम सबको परमी के महापुरुष लोग कृपा करें, जैसे इनकी अनुगत्य में इनकी आदर्श को पालन करते हुए आदर्श को लेते हुए हम भी अगर एक जीवन गुरु वैष्णव की सेवा करते करते अगर जीवन बीत जाए तो समझो हमारा जीवन के धन्य हो जाए। अब हम लोग आरती का एक बात सुन लीजिए। एक बार हमारे गुरु महाराज जी बीमार पड़ गए, 104 डिग्री बुखार, आप लोग जानते हैं कैसे यह चार्ट कैसे। उस समय मठ में ब्रह्मचारी थे नहीं, अब कुछ वैष्णव लोग आ गए प्रभुपाद के शिष्य, तो किसने बताया परम गुरुदेव को? सज्जन से मतलब बुखार है 104 डिग्री, रोशिक बनाएगा कौन? कोई थे नहीं उस समय, टीवी पॉइंट नहीं था, गुरुदेव नहीं आए थे। तो परम गुरुदेव आए, सज्जन सज्जन अब तक सो रहा है? नहीं बोला कि मैं बीमार हूं मेरा बुखार है। किसने बोला इसका बुखार है? बोला बुखार का सुनना नहीं चाहता हूं, उठो उसमें भाई सेवा करो। गुरु माई स्वयं सुना, तो गुरु माई बताया, मैं उठा हाथ पैर धोया, फिर रोशनी बनाया, खाली भोग लगाया, सबको प्रसाद दिया, बस पता नहीं बुखार कहाँ चला गया। गुरुदेव सरकार की हमला हो, बोला हाँ गुरु जी आप नहीं जानते हैं मैं बीमार पड़ा हुआ हूँ, और मुझे कह रहे रोशनी बना कि क्या दुनिया, आपको छोड़ के मैं दूसरी जगह चला जाऊंगा, भले मायावादी बन जाऊंगा, ऐसे गुरु से जरूरत नहीं। देव सचार की बुखार में कैसे कैसे किया। और एक बात देखिए, जब सरस्वती ठाकुर प्रभुपाद अंतर्धान हो गए, बड़े कोई आचरण जाने के बाद कुछ खलबली मचती है, जखन प्रभुपाद अंतर्धान हो गए তখন সভা নিবে কোন প্রভাবশালী আচার্য চলে গেলে পর গন্ডগোল হয়, তখন পরম গুরুদেবের সঙ্গে প্রভুপাদের 40-50 জন শিষ্য চলে আসেন নবদ্বীপে। ওই মায়াপুরে কোন একজন লোক খেজুর গাছের রসের জন্যই কাটছিল, পড়ে মারা যায়। কি করলো বলে এই সুযোগ দেখে কেশব মহারাজ সবকে বিরোধী সবকে ফাঁসিয়ে দেব,
প্রভুপাদের আলাদা গ্রুপ করলো, এই সকাল নামে কেস করে দিল, বলছে লোকটা আমার পিটিয়ে ফেলেছে। আর যদি অ্যাটেম্প টু মার্ডার, আর কাউকে মার্ডার করা হয় ভারতীয় সংবিধান অনুসারে, তারা জেলে যাবে, কোনো বেল জামিন হবে না, সব ফেরেস করে পুলিশ জেলে দিয়ে দিল। ওই সময় জেল কেবল কৃষ্ণনগরে, আর এখন জেলে আর কেউ নাই, সবকে ধরে নিয়ে গেছে, ধরে দিয়েছে পুলিশ। আর ওরা সব শিক্ষিত বৈষ্ণব, প্রভুপাদের খাওয়াবে কে, রান্না করবে কে, আর কোর্টে যাবে কে, উকিলের কাছে যাবে কে, কেউ তো নাই। তখন আমার গুরু হয়, তখন দীক্ষা তখন পর্যন্ত হয়নি, যেরকম জেলে গিয়েছেন, গিয়ে পরম গুরুদের জেলের ভিতরে আমার কোনো জেলের বাইরে ওনাকে দীক্ষা দিলেন। ওর পরে কি করতেন, প্রতিদিন বাজার করা, সবজি আমান্য করা, রান্না করা, প্রতি নবদ্বীপে কৃষ্ণের প্রসাদ নিয়ে যাওয়া, সব মাথায় বয়ে বলে বাসি আনা, আমার বাসন মাজা, তখন গ্যাস ছিল না, কাঠের রান্না সব কালো হতো, উকিলের কাছে যাওয়া, কোর্টে যাওয়া, বসে তাদের একাই সব করেছেন। চিন্তা করতে পারবেন, একার বাজার করা, সবজি আমান্য করা, আবার রান্না করা, উকিলের কাছে যাওয়া, সব একাই করেছেন। এখন তো ঠাকুরের পূজা করতে দুজন পূজারি চাই, তাও হবে না। তারপরে হ্যাঁ আমি এটা করছি, আরো করবো কি করে করব। আর তখন বিরোধী পার্টিরা বললেই সজ্জন সেবক, ওরা মুছে মরুক, তুমি ওদের সাহায্য করছো কেন, কি দরকার তোমার জীবন নষ্ট করা, ওরা পাপ করেছে, পাপ মরবে, তোমার কি হয়েছে। অনেক লোক অনেক কিছু বলে যে পরম গুরু মহারাজ একটু বিচলিত হন নাই, সব সেবা করেছেন। পরে আর সমস্ত বিচার সময় লাগে, প্রমাণ হলো লোকের কেউ মারে নাই, নিজেই সেই জিনিস থেকে পড়ে মারা গেছে, দেখুন কেউ সেবা করেছেন আমার গুরু মহারাজ। আজ এই পর্যন্ত থাক, রকম অনন্ত গুণ, আর সময় হচ্ছে, আর ওখানে সেবা আছে, চলুন আনন্দ করুন। হরে কৃষ্ণ। শ্রীল বামন গোস্বামী মহারাজ কি জয়, গোস্বামী মহারাজ কি জয়, নারায়ণ গোস্বামী মহারাজ কি জয়, ভক্তি বেদান্ত স্বামী মহারাজ কি জয়, গুরু পরম্পরা গুরু ভাই আগে আ যাও, হেল্প কর দো। কাল মেরে শরীর খারাপ ছিল, এখানে বলা কি নারী দেখে বুঝতে পারি, ডাক্তারি সব শিখে গেছে। ধারা ভজন আসছে পিছনে আছে, ha